राउडी भाई। साले एक्टिंग से बाहर आजा, ढंग से बोल ले। अरे मैं ये कहने आया था राउडी भाई, आपको पता है मैं प्रो बन चुका हूँ। क्या बोला प्रो? जा बेटा जा, ऑफलाइन जा, अभी दिन है, रात में सपना देख लेना। अरे आप मान क्यों नहीं रहे हो? मैं बिल्कुल 1 टैप 10 टैप 11 टैप भी मार लेता हूँ, पूरा रेड हेडशॉट लगता है। अच्छा चल ठीक है, कस्टमर मार के दिखाइयो हेडशॉट। हाँ चलो। और सुन, तू ये नूब आईडी से क्या कर रहा है? अरे ये मेरा न्यू गेस्ट आईडी है, इसी से कस्टम खेलूंगा और कोई खास बात नहीं है। ओके आ जाओ। तो गाइस कस्टम स्टार्ट हो चुका है और चिंटू की गलतफहमी टूटने वाली है, क्योंकि इनसे तो बॉडी शॉट यार तुक्के में लगा होगा। चिंटू क्या जाने हेडशॉट किया। अबे ये क्या हो रहा है? पक्का राइस्टार का पीसी चुरा के। अरे मैया, अरे मुझे चक्कर आ रहा है। अरे जोड़ का झटका है, जोड़ों से लगा। देखा